अवैध झुग्गियों पर बुलडोजर चला। सरकारी जमीन से अवैध कब्जे हटाए गए हैं। झुग्गी झोपड़ियों में रहने वालों की जांच भी की जा रही है। संदिग्ध लोगों के दस्तावेजों की जांच की जा रही है। तो पंचकुला को अपराध और अतिक्रमण मुक्त बनाने की दिशा में पुलिस और प्रशासन ने बड़ा कदम उठाया है। सेक्टर 14 में विशेष अभियान चलाकर सरकारी जमीन पर अवैध रूप से बनी झुग्गियों और अस्थायी ढांचों को हटाया गया। पुलिस की मौजूदगी में HSVP ने बुलडोजर कार्रवाई को अंजाम दिया, जबकि मौके पर रहने वाले लोगों का सत्यापन और दस्तावेजों की जांच भी की गई। प्रशासन का कहना है कि शहर में अवैध कब्जों के खिलाफ ये अभियान लगातार जारी रहेगा। फिलहाल उस दौरान की जो तस्वीरें हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, देखिए किस तरीके से प्रशासन का बुलडोजर जो है वो लगातार चल रहा है। उस दौरान की जो तस्वीरें सामने आई पंचकुला से, वो भी हम आपको लगातार टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं।